जब हम कैलाश मानसरोवर यात्रा करते हैं तब हम एक आवाज़ सुनते हैं ओम। तो क्या ये सच है? पर्सनली मैं ये आवाज़ सुन चुका हूँ काफ़ी बार। कैलाश का जब परिक्रमा कर रहे हो तब हैवी विंड भी होती है, शायद वो भी हेल्प कर रही है ओम की आवाज़ को थोड़ा बढ़ाने में। लेकिन ये बात तो सच है कि कैलाश के औरा में जब भी आप जाते हो ओम की ध्वनि तो आपको सुनाई देगी ही देगी। ब्रह्मांड की जब उत्पत्ति हुई थी वो टाइम पे भी जो पहला ध्वनि था वो भी ओम ही था। मतलब कैलाश को ऐसा बोलते हैं कि यूनिवर्स से कनेक्ट हो रहा है, ओम की साउंड तो वहाँ सुनाई देगी ही देगी।